गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल टेकी गेमिंग में। और आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक्सट्रीम कार रेसिंग में अनलिमिटेड कॉइन कैसे पाएँ। तो देखिए, मेरे गेम की स्क्रीन पर अनलिमिटेड कॉइन आ रहे हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे चैनल में ऑफलाइन और ऑनलाइन गेमों के अपडेट्स आते रहते हैं। तो अगर आपको गेम खेलना पसंद है तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और नए नए गेमों को एक्सप्लोर करें। ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप डिस्क्रिप्शन लिंक में जाइए और लिंक को क्लिक कीजिए, आपको एक वेबसाइट मिलेगी। और तो मैं आपको लाइन वाइज बताता जाऊंगा और वहां से आपको जाना है। तो आपको कुछ नहीं करना है, बस डिस्क्रिप्शन लिंक में जाकर आपको लिंक क्लिक करना है तो आपकी एक वेबसाइट खुल जाएगी। तो देखिए, हम ऐसे पेज पे आ जाएंगे जहां पर आपको सिर्फ ये डाउनलोड XAPK पे डाउनलोड करना है। इस पर क्लिक करने के बाद नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ से हमें नीचे स्क्रॉल करना है। तो नीचे देखिए, आपको एक डाउनलोड का ऑप्शन मिलेगा जिस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ देखिए, डाउनलोड 182 MB का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना, आपको एक फ़ाइल डाउनलोड हो जाएगी जिसे आपको आसानी से इंस्टॉल कर लेना है। आपको कोई फ़ाइल अचीव नहीं करनी है, आपको आसानी से बस इंस्टॉल कर लेना है। और चलिए, तो अब हमारे गेम स्टार्ट हो गया है। यहाँ पर देखिए, हम खाली इसे नॉर्मली इंस्टॉल कर लेंगे और यहाँ पर आपको अनलिमिटेड कॉइन मिल जाएंगे। तो देखिए, यहाँ पर अनलिमिटेड कॉइन मिलने पर आप कोई सी भी कार खोल सकते हैं। बस कुछ ऐसी कारें हैं जिन्हें आप टास्क पूरा होने पर ही खोल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, हम बहुत सारी कार खोल सकते हैं और उसे कस्टमाइज़ भी कर सकते हैं, जिसको आपको पैसे लगते हैं। लेकिन हमारे पास अनलिमिटेड मनी है तो आप आराम से जो सी कार चाहें वो खोल सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, आपको हर कार के 4 स्किन मिल जाती हैं जिसमें आप कोई भी अप्लाई कर सकते हैं, जिसमें आपको सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। तो देखिए, हम इसमें कार में एक वाइट स्किन ऑप्शन है तो हम इस पर क्लिक करते हैं और हम दूसरी कार पे अब जाएंगे। ये रेड कलर की कार बहुत ही औसम लग रही है, हम इसे भी अनलॉक कर लेंगे। ये कारें आपको टास्क पूरा करने पर मिलती हैं और कुछ कारें आपको अपने पैसों से खरीदनी पड़ती हैं। तो हमने टास्क पूरा कर चुके हैं तो हम इसे कस्टमाइज़ करेंगे। तो देखिए, यहाँ पर स्किन्स हैं। तो देखिए, बहुत सारे कलर और स्किन के ऑप्शन आ जाते हैं। तो यहाँ पर मुझे ये वाइट कलर का ऑप्शन ज़्यादा अच्छा लग रहा है तो मैं इसी पे परचेस कर लूँगा। तो अब हम अपने सेकंड ऑप्शन पे जाते हैं। सेकंड ऑप्शन में हम ये कार है जिसे हम पहले ही खोल चुके हैं। तो हम हमारा दूसरा कार है जिसे हम टास्क पूरा करने पर ही हमें मिलेगी, तो हम इसे खोल नहीं कर सकते। ये भी हमारी एक कार है, या हम इसे भी अनलॉक कर लेंगे। ये देखिए, ब्लैक कलर की कार कितनी बढ़िया लग रही है। हमें कुछ नहीं करना है, बस इसे टास्क पूरा करके अनलॉक करना है और इसे अपने आप मर्ज़ी से कस्टमाइज़ करना है, जिसमें आपको बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं जिसे आप पैसों से खरीद सकते हैं और बहुत सारी स्किन्स मिल जाती हैं। ये हमें वाइट कलर की स्किन बहुत अच्छी लग रही है तो हम इसी पे क्लिक कर लेंगे। और उसके बाद हम अपनी सेकंड कार की ओर बढ़ते हैं। ये एक जिप है और उसके बाद हम जिप को अनलॉक कर लेते हैं। देखिए, हमने जिप को आसानी से अनलॉक कर लिया है। तो अब हम इसे कस्टमाइज़ करेंगे जिसमें हमें कई सारी स्किन और कलर ऑप्शन मिल जाते हैं। देखिए, रेड कलर है। अब हम स्किन्स पे जाएंगे तो स्किन्स पे हमें 3 और ऑप्शन मिल जाते हैं, जिसमें एक ग्रीन कलर का अच्छा लग रहा है, हम इसे ही परचेज़ कर लेते हैं। अब हम इसे परचेज़ करके वापस अपनी होम स्क्रीन पे आते हैं जिसमें हमें और सारी कारें मिलती हैं। इस पे आते हैं, हम धीरे धीरे एक एक करके सारी कारें ख़रीद लेंगे। देखिए, सी पैक पे आते हैं, हम इस पर क्लिक करते हैं, कंटिन्यू करते हैं। तो अब हमने ये कार ख़रीद ली है। कार को शो करेगा और उसके बाद हमें इसे आसानी से कस्टमाइज़ कर लेना है। गाइस, ये गेम बहुत अच्छा है और इसे खेलने में बहुत मज़ा आता है। देखिए, हम इसे कस्टमाइज़ कर लेते हैं, बहुत सारे कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं, स्किन्स मिल जाती हैं। तो अब हम स्किन्स पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर हमें ब्लू कलर की अच्छी लग रही है, हम इसे परचेज़ कर लेंगे और अपने होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। यहाँ पर गाइस बहुत सारी कारें हैं जो टास्क से या फिर पैसों से पूरी होती हैं, तो हम इसे भी सी पैक करके ख़रीद लेते हैं और कंटिन्यू कर लेते हैं। गाइस, हमारे पास पैसों की कोई कमी नहीं है, हम इसे आराम से और खोल सकते हैं। तो चलिए, हम इसे भी कस्टमाइज़ कर लेते हैं। यहाँ पर कस्टमाइज़ में बहुत सारे कलर ऑप्शंस मिल जाते हैं और स्किन्स 4 मिल जाती हैं। तो यहाँ पर हमें ये येलो कलर की अच्छी लग रही है, हम इसे ही परचेज़ कर लेंगे और अपनी फिर से होम स्क्रीन पे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको बहुत सारी कई प्रकार की कारें मिल जाएंगी जिसे हम अनलॉक करके कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर ब्लू कलर की विंटेज कार मिलती है, हम इसे भी आसानी से चला सकते हैं और इसे कस्टमाइज़ कर लेते हैं। फिर से हमें बहुत सारे कलर ऑप्शंस और स्किन मोड मिल जाते हैं। यहाँ पर हमें एक ग्रीन कलर का बहुत अच्छा लग रहा है जो एक विंटेज लुक देता है, तो हम इसे ही अप्लाई कर लेते हैं और बैक आ जाते हैं। अब हम गाइस अपनी सेकंड कार पे जाते हैं जिसे अनलॉक करेंगे। ये कार बिल्कुल BMW की तरह लग रही है, लेकिन गाइस इसका कलर बहुत अच्छा लग रहा है। लेकिन हम इसे कस्टमाइज़ करेंगे। कस्टमाइज़ में देखते हैं हमें क्या क्या मिलता है। यहाँ पर स्किन्स हैं, स्किन्स में हमें ये बहुत सारे कलर मिलते हैं। ब्लैक कलर का कलर अच्छा लग रहा है तो हम इसे परचेज़ कर लेंगे और फिर से अपनी होम स्क्रीन पे वापस आ जाएंगे। यहाँ पर हमें और दूसरे कार्स मिलती हैं। यहाँ पर ये हमें सेकंड कार है जिसे हम अनलॉक कर लेते हैं। अनलॉक करने के बाद हम फिर से अपने कस्टमाइज़ करेंगे और यहाँ पर बहुत सारी स्किन्स मिल जाएंगी। तो गाइस, यहाँ पर आपको कारों की कोई कमी नहीं होगी, आप इसे जैसा चाहें वैसा कस्टमाइज़ कर सकते हैं और
चला सकते हैं। यहाँ पर हमें बहुत सारी कार मिल जाती हैं। यहाँ पर जो अपनी लास्ट कार है उसकी हाईएस्ट स्पीड है 450 किलोमीटर पर आवर। तो गाइस यहाँ पर आपको कार चलाने में बहुत मज़ा आएगा और यहाँ पर आपको बहुत सारे टास्क भी मिल जाते हैं और आप टास्क को पूरा करके भी कॉइन कमा सकते हैं और अपनी कार को एक्सप्लोर कर सकते हैं। देखिए अब हमने अपनी सेकंड कार को यहाँ पर खोल लिया है। इसे कस्टमाइज़ करते हैं। कस्टमाइज़ में बहुत सारे कलर ऑप्शन है, स्किन ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ये हमें ब्लू और रेड का कॉम्बिनेशन अच्छा लग रहा है तो इसे हम कर लेते हैं और अपनी नेक्स्ट अदर कार्स पे जाते हैं जिनमें कुछ टास्क ही पूरी होती हैं और जिनको आप आराम से ख़रीद भी सकते हैं। यहाँ पर हमने ख़रीद चुके हैं और दूसरी कारों पे जाते हैं और हम अपनी यहाँ पर लास्ट कार पे आते हैं जो सबसे फास्ट कार है जिसकी स्पीड 450 किलोमीटर पर आवर की है। तो हम इसे ही स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पर हमें बहुत सारे कलर ऑप्शन मिल जाते हैं, स्किन्स मिल जाती हैं और स्किन्स में हमें ये वाइट कलर की अच्छी लग रही है तो हम इसे परचेज़ कर लेते हैं और वापस अपने बैक बटन पे आते हैं। बैक बटन पे आने के बाद यहाँ पर कुछ ऑप्शंस पैसों के मिल जाते हैं, लेकिन गाइस हमारे पास तो ऑलरेडी बहुत सारा पैसा है तो अगर हम क्लेम इसे ना भी करें तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब हम ड्राइव इट स्टार्ट करते हैं। ड्राइव इट आने के बाद आपको 3 ऑप्शंस मिल जाते हैं, लेकिन आज हम सोलो खेलेंगे तो सोलो से हम स्टार्ट करते हैं। तो गाइस देखिए आपका गेम स्टार्ट हो चुका है। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं जिससे आप एरो पे क्लिक करके अपनी कार को वापस ला सकते हैं। अगर आपकी कार कहीं फंस जाए तो उसे वापस ला सकते हैं। ब्रेक, एक्सीलरेटर और स्टीयरिंग है और यहाँ पर आपने बैक का ऑप्शन भी दिया है। ये देखिए सबसे फास्टेस्ट कार है जो 1 सेकंड में ही आपकी 300 किलोमीटर की स्पीड क्लियर कर लेती है। यहाँ पर देखिए कितनी फास्ट कार है, लेकिन मैं ये वाली कार बहुत कम ही चलाता हूँ क्योंकि इसे कंट्रोल करना थोड़ा मुश्किल होता है। तो यहाँ पर लेकिन कार अगर आपकी ठुक भी जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप गेम से बाहर नहीं होगे, आपका गेम ओवर नहीं होगा। आप चाहे जितना चाहें उतना कार चला सकते हैं। ये गेम उन लोगों के लिए जो ऑफ रोडिंग करना चाहते हैं और सोलो खेलना चाहते हैं, जिसमें आप अनलिमिटेड कार चलाना चाहते हैं, जिसमें बिना रोक टोक के आप अनलिमिटेड कार चलाना चाहते हैं, तो आप ये गेम कर सकते हैं। गाइस मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बटन में दे दिया है तो आप वहाँ से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं और स्टंट करने के लिए बहुत सारे एरियाज़ मिल जाते हैं और यहाँ पर आपका पासपोर्ट भी कई जगहों पर चेकिंग होता है। तो गाइस देखिए कार की स्पीड कितनी हाईएस्ट है और चाहे जितनी स्पीड हो कार को कोई नुकसान नहीं होता है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में ज़रूर बताएं आपको ये वीडियो कैसी लगी। थैंक यू।